और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अपलायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड, बेस्ट के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर्स विजी कूलर एलईडी टेलीविजन उल्हासनगर कॅम्प चार येथील नेताजी चौकातील पंकज अपार्टमेंट च्या दुसऱ्या मजल्यावर राहणारे कुणाल धीरज रोहरा हे अंबरनाथ मधील मित्र मनोज यांच्या घरी रात्री तीन वाजता जात असताना त्यांच्यावर कुर्ला कॅम्प परिसरात घातपात झाला कुणाल यांना हृदय करमचंदांनी नील शिषपाल सिंग यांच्यासह वीस ते पंचवीस जणांच्या टोळकीने मोटरसायकलवर येत अडवलं आणि बेदम मारहाण केली या हल्ल्यात कुणाल यांच्या डोक्याला व पाठीवर गंभीर दुखापत झाली असून त्यांना तात्काळ उल्हासनगरच्या मध्यवर्ती रुग्णालयात दाखल करण्यात आलाय प्राथमिक तपासानुसार कुणाल हे रिकव्हरीचं काम करतात आणि नील शिषपाल सिंग हे पूर्वी त्यांच्या कार्यालयात काम करत होते सात दिवसांपूर्वी रिकवर केलेल्या गाडीचे पाठ चोरी केल्याच्या आरोपामुळे नीलला कामावरून काढण्यात आलं होतं आणि त्याचा पगारही कपात करण्यात आला होता या घटनेमुळे नील रोषात होता आणि कुणाल्यांना सतत धमक्या देत होता अशी माहिती समोर आली आहे मेरा नाम कुणाल रोहरा आहे कुल्ला के रस्ते जा रहा था पे चार कुडला जाणोने घेर के मारणा चालू किया केसमे की एक लड़का था नील सिंग एक था हृदय करमचंदानी और एक था चिराग उसमें से नील मेरे पास लड़का काम करता था वो लड़के को मैंने कुछ पाँच छः दिन पहले काम से निकाल दिया था क्योंकि हम लोग रिकवरी का काम करते थे वो मेरे अंडर में काम करता था तो उसको वो मेरे पीछे से ना रिकवरी गाड़ियों का सामान निकाल के गुम कर देता था जो कि मेरे को बात पता चली इस वजह से मैंने उससे काम से निकाल दिया पर वो बोल उस उसके जिस दिन उसको काम से निकाला उसके दूसरे दिन एक बुलेट उठा के बिल्डिंग में रखा था हमने मेरे वो बिल्डिंग में आके रात को चार बजे के करीब बुलेट तोड़ के गया जिसकी खबर मेरे को दूसरे दिन पता चली कि एक चीज़ नील ने की है तो मैं उसके घर पे भी गया था उसके बाप ने भी बोला उसके प्पा ने भी बोला कि सॉल्व कर दो छोड़ दो तो मैंने बोला ठीक है जो उसका पगार है मैं वो बुलेट बनाने में डालता हूँ तो उसको इस बात का खुनस लगा कि मेरा पगार ये बुलेट बनाने में डाला है जो कि उसने फोड़ा तो उस वजह से वो गुंडागर्दी करके मेरे घर पर घुस के मेरे को चौपर दिखा के सात बजे नीचे कल बुला के मेरे को सब मार के मेरा मोबाइल वोबाइल लेके चले गया उसके बाद मैं तो अपना दो नंबर चले गया तो फिर मैं रात को कुला के के रस्ते से घर जा रहा था फिर से मुझे उससे पकड़ के मेरे को चॉपर मारा है यहाँ साइड में और यहाँ पे पूरे कंगन मारे है मेरे को टाके आए हैं तो उस तरीके से उसने मेरे को तीस लड़कों के साथ मारा है फ्लावर वैली फ्लावर अपार्टमेंट के बाहर तो इस बारे में आपने पुलिस में शिकायत वगैरह की हाँ मैं रात को तीन बजे जब मेरे को मारा तो ये लोग मैं तीन बजे वहाँ से भागा फ्लावर पार्टन के बाहर से कोला के से सुभाष टिक्री की तरफ ये लोग मेरे पीछे पीछे भाग रहे थे मेरी गाड़ी भी पूरी ये लोग ने तोड़ दी मोबाइल वगैरह मेरे से ले लिए पहले ही और मेरे जेब में कुछ पैसे थे और जो डिक्की में कुछ वॉलेट था वो सब इन लोगों ने ले लिए तो मैं सुभाष की तरफ जब भाग रहा था तो ये लोग मेरे पीछे भाग रहे थे, तो मैंने अपनी गाड़ी छोड़ दी साइड में लगा के मैं दो तीन घरों में खटखटाया क्योंकि मैं पूरा नाक से खून में रहा था और मैं सांस नहीं ले पा रहा था तो दो तीन जनों ने दरवाजा नहीं खोला पर एक आंटी थी उन्होंने दरवाज़ा खोल के मैं घर के अंदर छुपाया तो घर के अंदर छुपाया तो मैंने उनको बोला प्लीज मेरे को पुलिस स्टेशन में फ़ोन लगा के दीजिए मेरे को पुलिस वाले इधर बुलाइए मैं हालत था सही नहीं है मेरी टी शर्ट भी फाड़ दी जो मैं पूरा खून खून था फिर मैं वहाँ से पुलिस स्टेशन गया पुलिस वालों ने भी देख के बोला ऐसा क्या हाल है और मेरे को वो लोग फटाफट सेंट्रल में लेके आया नील सिंह आरोपी है जिधर चैनानी का वार्ड है चार नंबर में कैलाश चैनानी वो गली में बाजू वाली गली में अंदर बैरक में रहता है नील सिंह और उसके साथ कौन था उसके साथ एक हृदय करम चंदानी है जो कि पुलिस स्टेशन के सामने मोहन प्लाजा बिल्डिंग है उसमें रहता है उसमें ही दिखता है अभी वहाँ मालूम पड़ा है ऐसा और कौन कौन थे और करीबन करीबन पच्चीस से तीस जने थे जो कि सब ये लोग भाई लोग ही है बट मैं इन दो को जानता हूँ या गंभीर हल्ल्याप्रकरणी विठ्ठलवाडी पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आला असून हल्लेखोरांची ओळख पटवून पुढील कारवाई सुरू असल्याची माहिती पोलिसांनी दिली आहे हल्लेखोरांवर कठोर कारवाई आणि कुणाल यांना न्याय मिळावे अशी मागणी परिसरातून होती आहे निखिल चव्हाण स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा